कोरोना वायरस की वबा खतरनाक है और जानलेवा हो सकती है। चंद तदाबीर आपके बचाव के लिए जरूरी हैं। दिन में कई बार हाथों को 20 सेकंड साबुन और साफ पानी से धोएं। पेशावराना और दीगर मेलजोल में कम से कम 6 फीट का फासला रखें। हाथ मिलाने, गले मिलने, सफर और गैर जरूरी तकरीबात में जाने से गुरेज करें। अपनी नाक, कान और आंखों को छूने से परहेज करें। अगर आपको कोई अलामात जाहिर हो, मसलन खांसी या तेज बुखार, तो हेल्पलाइन 1166 पे रुजू करें। आई एम थैंकफुल टू टाइम्स ऑफ कराची कि उन्होंने मुझे अप्रोच किया और पूरे पाकिस्तान को दिखाया कि जी वो जो आवाज़ जो वो रोज़ सुनते हैं सुबह और शाम, वो किसकी है। लोगों ने मुझे डिफरेंट तरह के नाम दे दिए सोशल मीडिया पे। कोई कह रहा है कि जी कोरोना वायरस बाजी, कोई कह रहा है कि कोरोना वाली आंटी। तो बहुत सारी मीम्स भी लोगों ने बना दिए, कुछ लोगों ने पैरोडीज भी बना दिए मेरे ऊपर। ऑल द ऑथेंटिक न्यूज़ स्पेसिफिकली रिलेटेड टू कोरोना वायरस, प्लीज लाइक टाइम्स ऑफ कराची's Facebook page and follow them on YouTube as well.